फ्रेंड्स, ये सुपर स्प्लेंडर गाड़ी है। इसमें हम कैमशाफ्ट और इसकी जो चेन है वो भी रिप्लेस करने वाले हैं। तो कैसे रिप्लेस करते हैं तो करेगा तभी आपको पता चलेगा किस तरह रिप्लेस होती है। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे ये कैमशाफ्ट एकदम न्यू है, तो इसको अभी हम फिटिंग करने वाले हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, मेरा नाम पवन है, रामटेक इंडिया से, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गरडे ऑटो। तो अभी हम फिटिंग कर लेते हैं इसको। तो देखिए किस तरह फिट होती है। तो ये लॉक प्लायर में इस तरह फंसा देना है और इस तरह से डाल देना है इसको। और उसके बाद देखिए ऐसे घुमा के ऐसे डाल देना है इसको, ऐसे ऐसे घुमा के डाल देना है। तो ये इसकी परफेक्ट टाइमिंग है। उसके बाद उसका जो लॉक होता है उसको लगा देना है। इसका लॉक है, देख सकते हैं आप। तो इस तरह इसको लगा देना है। उसके बाद ये 10 की टीच है, इस तरह टाइट कर देना है, प्रॉपर फुल टाइट कर देना है। तो देख पा रहे होंगे ये प्रॉपर अपनी जगह बैठ चुकी है। तो कैमशाफ्ट हमारी लग चुकी है और इसमें जो डावेल होता है उसको भी प्रॉपर तरीके से आपने लगा देना है। और उसके बाद अभी हम चेन डालेंगे। तो हमारे पास रोलन की चेन है, तो हम आपको दिखा देते हैं। तो ये देखिए हमारे पास रोलन की चेन है और इसकी एमआरपी भी देख सकते हैं आप। मैं क्लियर करके दिखा सकता हूँ। देखिए आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं भी क्लियर करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए इसमें 265 इसकी एमआरपी है। तो हम अभी भी इसे रिप्लेस करेंगे। तो किस तरह करना है मैं आपको अभी बता रहा हूँ। तो इसको अभी हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो इस तरह इसको निकालेंगे और उसके बाद सेंटिंग का वायर जो होता है इसमें ऐसे डालेंगे और यहाँ से ऐसे इसको डाल देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह आपने डाल देना है। मैं स्टेप टू स्टेप बताऊंगा, तब तक आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इस तरह आपने चेन को इधर बाहर निकाल लेना है और ऐसे लगा देना है। और उसके बाद फ्रेंड्स, ये गाइड होती है, गाइड को ऐसे डाल देना है अपने। ठीक है, इस तरह गाइड को डाल देना है और इस तरह ऐसे लगा देना है। और इसके ऊपर का जो लॉक आता है तो ये लॉक पट्टी इसमें लगा देना है। ये इस तरह इसकी पट्टी आती है और 10 के टीसी से टाइट कर देना है। सो फुल टाइट कर देना है फ्रेंड्स। इसकी चेन जो है वो गिर गई थी, तो इसलिए गाड़ी स्टार्ट करके हम आपको दिखा नहीं पाए। तो ये देख, ये चेन, पुरानी चेन जो है मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये चेन कैसी हो रही है, यानी ऐसे यहाँ से नहीं दब रही है ये। और ये जाम भी है, देख पा रहे होंगे। ये देखिए एकदम ये ख़राब हो गई है, तो इसलिए हमें रिप्लेस करना पड़ा। और इसकी की लॉक पट्टी होती है, ये ऐसे इसको दबा देना है नीचे थोड़ा, ताकि चेन जो होती है वो गिर ना पाए। तो ये लॉक पट्टी ऐसे दबा देना। तो अभी क्या करेंगे, इसका मैग्नेट जो है उसे लगा देंगे और उसके बाद हम फिटिंग करेंगे पूरा। मैग्नेट किस तरह लगाते हैं, इस तरह देखिए ऐसे घुमा घुमा कर लगा देना है, वो अपने आप बैठ जाएगा। देखिए ये भी ये लग चुका है। अभी उसके बाद इसका बोल्ट और वाइसर इस तरह लगा देना है और इसे टाइट कर देना है इस तरह। टाइट किस तरह करना है, कोई भी ख़राब स्क्रू ड्राइवर लेना है और यहाँ पे इस तरह अटका देना है, यहाँ ऐसे। तो अभी हम आपको करके दिखा देंगे। नहीं तो हमने ये चेन का पुलर बनाया है, तो इस तरह अटका देना है यहाँ पे।
देखिए ये ऐसे और टाइट कर देना प्रॉपर तरीके से, ये टाइट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये टाइट हो रहा है। जितना मर्जी आपने टाइट कर देना है। तो हमारा जो मैग्नेट है वो टाइट हो चुका है और आप देख पा रहे होंगे ये पुरानी जो इसकी प्लेट है, टाइमिंग प्लेट, ये पूरा यहाँ से जो पार्ट होता है इसका घिस चुका है। तो हम इस ये नई रिप्लेस करेंगे। देखिए हम नई रिप्लेस करेंगे ये। तो सबसे पहले इसकी टाइमिंग मिला लेते हैं। देखिए टाइमिंग ये यहाँ पे टी दिख रहा होगा आपको, ये देखिए मैं दिखा देता हूँ। ये टी है और ये यहाँ पे इसका डॉट जो है और ये यहाँ पे इसका है। तो ये फुल टाइमिंग है और बोल्ट प्रॉपर तरीके से टाइट कर लेना है आपने। और इसके बाद जो टेंशनर है इसका चेन का, तो ये जो टेंशनर है इसको कैसे लगाना है मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं, इसको लगाने का बेस्ट तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसको क्या करना है, पहले ये फुल इसको टाइट कर देना है ऐसे और क्लॉकवाइज घुमा के, तो ये ऐसे लॉक हो जाता है, ठीक है। और फिर उसके बाद ऐसे डाल देना है इसमें, इस तरह। दोनों बोल्ट टाइट करने के बाद इसको ऐसे खींच लीजिएगा, तो ये क्या हो जाएगा, चेन टाइट हो जाएगा। तो कैसे टाइट होगी ये मैं बता रहा हूँ। ये देखिए ये चेन पूरी तरह से टाइट हो चुकी है। और उसके बाद क्या है, इसमें एक वाइसर आता है, इसे ओरिंग बोलते हैं। ये देखिए ये ओरिंग है। तो ओरिंग को क्या करना है, यहाँ पे ऐसे लगा देना और इसके ऊपर ये स्क्रू ऐसे टाइट कर देना, स्क्रू ड्राइवर की मदद से ऐसे टाइट कर देना। और अभी हम ये पूरा फिटिंग कर लेते हैं। पूरा फिटिंग करने के बाद अभी गाड़ी स्टार्ट करके, ऑयल फिल करके गाड़ी स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे। तब तक के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो फ्रेंड्स हमारी गाड़ी एकदम ओके हो चुकी है, देख सकते हैं। अगर वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।